वेलकम बैक जी। इस वक्त हम पासुकॉन्स आ चुके हैं और इसका आपको आगे जाके थोड़ा सा 360 व्यू दिखाते हैं। सामने ग्लेशियर भी है। ब्यूटीफुल व्यू। कुछ पासुकॉन्स इस वक्त क्लाउड्स में है। ये ऊपर का व्यू है। थोड़ा सा आगे ग्लेशियर के पास चलते हैं। थोड़ा सा और आगे जाने की कोशिश करते हैं। ऊपर चलते हैं। थोड़ा जाना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि ये रेत वाला पहाड़ है, सैंड, और उससे काफी पाँव स्लिप कर रहा है। आजा। ढंग करेगा, ऊपर पत्थर है, ऊपर आसानी से आ जाएगा। पत्थर में पाँव रखता हुआ अब स्टार्ट है पत्थर। एक चट्टान भी है। अभी यहाँ से 360 है यार, कमाल का व्यू है। पत्थरों पे पाँव रख। भाई की मत बनाना भाई, ऊपर आके बनानी। हाइक जरा मुश्किल थी, थोड़ी सी हाइक मुश्किल थी, लेकिन करके आ गए। व्यू बहुत प्यारा है ऊपर, 360 व्यू। तो मैट्रिक बना हुआ ना रिच। ये देखिए कमाल का 360 व्यू है। वो नीचे दरिया जा रहा है, काफी ज्यादा तेज फ्लो है इसका, बहुत ही खूबसूरत।